एंड प्रोफेसर ऑफ एमबीए डिपार्टमेंट. आई एम गोइंग टू डिस्कस लेक्चर नंबर 3 ऑन सप्लाई चेन एंड लॉजिस्टिक मैनेजमेंट. इन प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट सप्लाई चेन एंड सप्लाई चेन मैनेजमेंट एंड देयर अबाउट समथिंग लॉजिस्टिक एंड डिस्कस देयर importance in present scenario. Today we will discuss about flow components of supply chain management and the value chain and components of the value chain. In previous lecture I have told you the names of the supply chain flow components: transportation, warehousing, sourcing and procurement, returns management, post sales service. Today we will discuss about in detail of flow components of supply chain management and the value chain and the components of the value chain. So let's start supply chain management flow components. What are the components which are needed in the flow of supply chain management? First one is transportation. Second one is warehousing. Third one is sourcing and procurement. Fourth one, returns management. And last one is post sale service. So these 5 flow components are needed in the flow component of SCM, supply chain management. Transportation, warehousing, sourcing and procurement, returns management, post sale services. Now, so let's start first transportation. Transportation or shipment is necessary for an uninterrupted and seamless supply. The factors that have an impact on shipment are economic uncertainty and instability, varying fuel prices, customer expectations. Globalization, improvised technologies, changing transportation industry and labor. Transportation shipment is very necessary flow component and one of the primary component of the supply chain management, transportation. The factors that have an impact on shipment, the transportation factors come aate hain, wo economic uncertainty or instable hote hain. So varying fuel prices mein variation zyada rehta hai, ye humko sabko pata hai ki jaise se क्रूड ऑयल्स का मतलब प्राइसेस अप एंड डाउन होता है, सबसे फ्यूल के प्राइसेस में वेरिएशन होता रहता है. तो उस पर बहुत डिपेंड करता है ट्रांसपोर्टेशन का कैसे मैनेज किया. सप्लाई चेन मैनेजर का बहुत मतलब इंपॉर्टेंट रोल है कि कैसे मैनेज करें कि हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो मिनिमम आए, मतलब और कस्टमर्स ये एक्सपेक्टेशन, कस्टमर की एक्सपेक्टेशन क्या है उसके हिसाब से ये ट्रांसपोर्टेशन मतलब एक्सपेक्टेशन कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन मतलब कस्टमर्स को कितने कम टाइम में मटेरियल चाहिए उसके हिसाब से हमें ट्रांसपोर्टेशन चूज करना होता है कि हम कौन सा ट्रांसपोर्टेशन चूज करें कि हमें टाइमली उसे मटेरियल प्रोवाइड किया जा सके. मेन फैक्टर वेरिंग फ्यूल प्राइसेस. फ्यूल प्राइसेस कभी अप बहुत ज़्यादा अप हो जाता है, बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है, तो उस पर डिपेंड उसको हमें मैनेजर को उसे इस हिसाब से मैनेज करना है कि हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो मिनिमम आए. ठीक. इम्प्रोवाइज टेक्नोलॉजी, जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है उनमें इम्प्रूव जो टेक्नोलॉजी है उनका यूज करना. चेंजिंग ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री एंड लेबर लॉज. ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री को बहुत तेजी से चेंज कर रहे हैं तो वो सब चीज़ों का इम्पैक्ट पड़ता है ट्रांसपोर्टेशन में. बहुत सारे ट्रांसपोर्टेशन के तरीके होते हैं, हमारा बसेज हैं, कार हैं, प्लेन्स हैं और शिप्स हैं.
the major elements that influence transportation should be considered, as it is completely depend on these factors, the order of completion as well as for ensuring that all the flows are work for the major factors. जो major factors जो transportation को transport पर impact डालते हैं वो हैं जैसे long term decisions हो गया, lane operation decisions हो गया, आपका choice and mode of carrier कैसे हम किससे आप मतलब material को लेके जाते हैं, dock level operations है and next to warehousing है. तो इसके बारे में discuss करेंगे कि सबसे पहले क्या लॉन्ग टर्म डिसीजन ट्रांसपोर्टेशन में हमें लॉन्ग टर्म डिसीजन बनाना होता है कि हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो किस हिसाब से मैनेज किया जाए कि कंपनी कम से कम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में माल डिलीवरी करने में और माल को इंपोर्ट करने में सहूलियत हो. ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर शुड एक्नॉलेज द सप्लाई फ्रेट फ्लो एंड अकॉर्डिंगली डिजाइन द नेटवर्क लेआउट. जो ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर होता है इसको नॉलेज सप्लाई प्लेटफॉर्म के मतलब जो हमारा सप्लाई हो रहा है उसका फ्लो किस हिसाब से है, डिजाइन द नेटवर्क लेआउट. उसका जो नेटवर्क है ट्रांसपोर्टेशन मतलब मटेरियल को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पहुंचाने का या लाने का उसको उसके हिसाब से डिजाइन करना है ताकि हमारा जो है नेटवर्क जो है उस हिसाब से डिजाइन करना है ताकि हमारा फ्लो ऑफ ट्रांसपोर्टेशन सही चलता है. नाउ व्हेन वी से लॉन्ग टर्म डिसीजन वी मीन दैट द ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर हैज टू सेलेक्ट व्हाट शुड बी द प्राइमरी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. लॉन्ग टर्म डिसीजन में क्या सबसे प्राइमरी मोड है जो इनिशियल ट्रांसपोर्टेशन है वो किस टाइप का होना चाहिए ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर को डिसाइड करना होगा. द मैनेजर हैज टू अंडरस्टैंड द प्रोडक्ट. वन मोमेंट. The manager has to understand the product flows, volume, frequency, seasonality, physical features of the products and special handling necessary, if any. The transport manager उसको उसका volume जो product को है वो कितने कितने volume में जा रहे हैं, frequency क्या मतलब कितने दिन में माल का delivery हो रहा है, वो सब चीज़ें seasonality season के हिसाब से कौन सा माल के कौन सा मटेरियल कौन सा प्रोडक्ट किस सीजन में जाएगा, किस सीजन में ज़्यादा जाता है, किस सीजन में कम जाता है, ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर को डिसाइड करना होता है, उसे मैनेज करना होता है कि किस उसके हिसाब से कौन सा ट्रांसपोर्ट चूज किया जाए. फिजिकल फीचर्स हैं मतलब प्रोडक्ट की, जैसे मान लीजिए हमें हमारा प्रोडक्ट है फ्रूट्स है तो उसको किस हिसाब से किस कौन सा ट्रांसपोर्टेशन का यूज़ किया, कहाँ तक पहुँचाया जाए, किस तरीके से पहुँचाया कि जल्दी से जल्दी हमारा पहुँच जाए, और फ्रिक्वेंसीज क्या हैं, कितनी फ्रिक्वेंसी है, सीजनलिटी किस सीजन में किस चीज़ की डिमांड ज़्यादा है या किस सीजन में किसको किस तरीके से हमें सप्लाई करना है, एंड प्रोडक्ट एंड स्पेशल हैंडलिंग नेसेसरी. और प्रोडक्ट को स्पेशली जो हैंडल करने का जो जरूरत है वो क्या है. इन एडिशन टू दिस द मैनेजर हैज टू मेक डिसीजन एज टू द एक्सटेंट ऑफ आउटसोर्सिंग टू बी डन फॉर ईच एंड एवरी प्रोडक्ट. वाइल कंसिडरिंग ऑल दीज फैक्टर्स he should carefully consider the fact that networks need not to be constant. हर चीज़ के प्रोडक्ट हर चीज़ के मतलब प्लेस पे कहाँ पहुँचाना है, कैसे पहुँचाना है, क्या करना है, उसके हिसाब से ट्रांसपोर्टेशन चूज करना होता है, उसको मैनेज करना होता है. उसके लिए नेटवर्क जो है वो कॉन्स्टेंट नहीं होता, एक उसका नेटवर्क कॉन्स्टेंट नहीं होना चाहिए. मतलब एक नेटवर्क को सब प्रोडक्ट सब हर टाइप के प्रोडक्ट्स पे हर टाइप के ट्रांसपोर्टेशन पे यूज नहीं किया जा सकता. ठीक है, अब जैसे हमें कुछ ट्रांसपोर्टेशन जो हमारे व्हीकल्स हैं वो किस हिसाब से चूज करना है डिपेंड करता है कहाँ पे जा रहा है. मान लीजिए हमारा कुछ पहाड़ी एरिया है वहाँ पे सामान पहुँचाना है या कहीं भी पहुँचाना है, उस हिसाब से हमें ट्रांसपोर्टेशन चूज करना है कि किस हिसाब से ट्रांसपोर्टेशन चूज करें ताकि हमें जो है ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो. ये सब ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर काम है, ये सब सप्लाई चेन मैनेजमेंट के अंदर आते हैं. इसके अंदर फॉर एग्जांपल दिया है, इन ऑर्डर टू ट्रांसपोर्ट स्टॉक टू रीजनल क्रॉस डॉक फैसिलिटीज फॉर सॉर्टिंग पैकिंग एंड ब्रोकरिंग स्मॉल लोड्स टू इंडिविजुअल कस्टमर्स स्टॉक डेस्टिनेशन कैन बी असेंबल्ड थ्रू कॉन्ट्रैक्ट ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइडर.
रीजनल कॉन्सेप्ट ऑफ फैसिलिटीज है उनको शॉर्ट करने, पैकेज और ब्रोकरिंग करने के लिए स्मॉल लोड टू इंडिविजुअल कस्टमर्स, स्टॉक डेस्टिनेशन कैन बी असेंबल्ड थ्रू ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइडर्स, मतलब इसको ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड करते हैं उनसे कॉन्टेक्ट कर दिया जाना चाहिए। लेन ऑपरेशन डिसीजन, ईच फंक्शनल डिसीजन स्ट्रेस ऑन डेली फ्रेट ऑपरेशन, हियर द ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर वर्क ऑन रियल टाइम इंफॉर्मेशन ऑन प्रोडक्ट्स requirements at different system nodes and must be collaborate every move of the product that is both inbound and outbound shipping lanes so as to satisfy their service demands at minimal possible cost. डेली ऑपरेशन जो होते हैं उसमें बेस होते हैं लेन ऑपरेशन डिसीजन से, उसके हिसाब से हमें इनबाउंड और आउटबाउंड शिपिंग लेन से उसको इस हिसाब से चूज करना है, सर्विस देनी है, डिमांड एट मिनिमल पॉसिबल कॉस्ट हो जाए, मतलब मिनिमम कॉस्ट है। मैनेजर्स हु मेक गुड डिसीजन इजिली हैंडल इंफॉर्मेशन एंड यूटिलाइज द अपॉर्चुनिटी फॉर देयर ऑन प्रॉफिट एंड एश्योर दैट द प्रोडक्ट इज मूव्ड टू देम इमीडिएटली व्हेन एवर इट इज डिमांडेड, that too in the right quantity at the same time they are saving cost on transportation also. managers ko immediate action lena hota hai ki kis maal ko aur kis product ko kahan pahunchana hai, kis kahan demand hai, aur within time aur right quantity pahunchana hai taki transportation cost minimum ho. example dekhiye, shipment has landed from a supplier who is based in New Jersey and in the same week a product needs to be dispatched to New York as it becomes available for movement. If the manager is aware of this information in advance, he would prepare everything as per the demand and products could be shipped out immediately. Choice and mode of carrier. A very important decision to be made is to choose the mode of transportation. With the improvement in the means of the transportation modes of transportation that were not available in the traditional transportation modes in the past, can be now be प्रिफर्ड चॉइस, मतलब जो ट्रांसपोर्टेशन मोड्स पहले अवेलेबल थे उस वो प्रेजेंट में एज ए प्रिफर्ड चॉइस लिए जा सकते हैं। अ वेरी इंपॉर्टेंट डिसीजन टू मेड द चूज ऑफ मोड ऑफ, वो पहले बताया कि जो ट्रांसपोर्टेशन कैरियर है, मतलब मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कैसे हमें प्रोडक्ट पहुँचाना है उसका उसको चॉइस करना बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। जैसे कहीं शिप से माल भेजना है, प्रोडक्ट भेजना है, कहीं पे प्लेन से, कहीं पे आपका छोटे व्हीकल से, कहीं पे ट्रक से, तो डिपेंड करता है ट्रांसपोर्ट वो मोड ऑफ कैरियर। फॉर एग्जांपल, रेल कंटेनर सर्विस में ऑफर अ पैकेज दैट इज कॉस्ट एफिशिएंट एंड इफेक्टिव एज कंपेयर टू ए मोटर कार। जो रेल कंटेनर होता है, रेल कंटेनर में वो मोटर ट्रांसपोर्ट से बहुत एफिशिएंट और इफेक्टिव होता है। व्हाइल मेकिंग अ डिसीजन द मैनेजर हैज टू कंसीडर द service criteria that need to be met like the delivery time, date, special handling requirement, while also taking into consideration the element of cost which would be an important factor. ये सब चीज़ों का वही पहले हम बता रहे हैं कि special handling requirements क्या है, consideration of the elements of cost, ये सब important factor होते हैं इसका। अगर चूज करना, जैसे अब रेल का इफेक्टिव है, एफिशिएंट भी है, लेकिन अभी डिपेंड करता है कि यहाँ पे हमें प्रोडक्ट भेजना है, वहाँ पर रेल सर्विस है या नहीं है, या प्रोडक्ट कितना भेजना है कि रेल में भेजने लायक है या नहीं, अगर कॉस्ट हमारा ज़्यादा आ जा रहा है तो। लेकिन अगर हमें उस हिसाब से प्रोडक्ट भेजना है जो रेल से जा सकता है, मतलब उस जगह पर है रेल की सुविधा, तो ये सबसे एफिशिएंट और इफेक्टिव मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में आता है। डॉक लेवल ऑपरेशन, दिस इन्वॉल्व द लास्ट लेवल ऑफ द डिसीजन मेकिंग, दिस कंपेयराइज प्लानिंग, रूटिंग एंड री शेड्यूलिंग एंड सॉरी शेड्यूलिंग। डॉक लेवल ऑपरेशन में होता है प्लानिंग करना, रूटिंग और शेड्यूलिंग, कैसे शेड्यूल करना है उसका, कंप्राइज प्लानिंग करना, मतलब कंपेयर जो है उसको प्लान, उसका प्लानिंग करना, कंपेयर करके रूटिंग करना और शेड्यूलिंग करना। एग्जांपल है, इफ अ कैरियर इज बीइंग लोडेड विद डिफरेंट कस्टमर्स ऑर्डर्स, द फंक्शन ऑफ द डॉक लेवल मैनेजर्स इज टू एश्योर दैट द ड्राइवर इन्फॉर्म ऑफ द मोस्ट एफिशिएंट रूट
एंड दैट लोड्स आर प्लेस्ड इन द ऑर्डर ऑफ प्लांट स्टॉप्स। जैसे एक मान लीजिए हम एक ट्रक में बहुत सारे स्टॉप्स के बहुत जगह की हम प्रोडक्ट सप्लाई कर रहे हैं, भेज रहे हैं, तो ड्राइवर को सबसे इफेक्टिव और सबसे एफिशिएंट रूट का पता होना चाहिए, जो स्टॉपेज है उसका पता होना चाहिए, वो वहाँ पे प्रोडक्ट सप्लाई करता हुआ चला जाएगा। इससे हमारा क्या होगा, कॉस्ट इफेक्टिव होगा और कॉस्ट जो होगा हमारा वो मिनिमम आएगा। मान लीजिए हमने एक ट्रक में बहुत सारे सामान भेजे, बहुत सारे शॉप्स के सामान है उसको, और जो बहुत सारे प्लेसेस का भेजा उसको प्लेस का प्रॉपर जानकारी नहीं है जो ट्रक ड्राइवर है, तो वो इफेक्टिव कॉस्ट में और मिनिमम कॉस्ट में वो माल डिलीवर नहीं कर पाएगा। ये कुछ फ्लो कंपोनेंट्स थे आपके सप्लाई चेन मैनेजमेंट के, डॉक लेवल ऑपरेशंस, चॉइस एंड मोड ऑफ कैरियर, लेन ऑपरेशंस, लॉन्ग टर्म डिसीजन, ये आते हैं अंडर ट्रांसपोर्टेशन। नाउ नेक्स्ट इज वेयर हाउसिंग। वेयर हाउसिंग मीन्स जहाँ पे हम प्रोडक्ट्स को रखते हैं वहाँ से डिफरेंट डिफरेंट जगह पे सप्लाई करते हैं। वेयर हाउस चूज करना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, कहाँ पे हमें चूज करना, कितना प्लेस लेना है, जिससे हमें जो अदर सर्विस सेंटर्स हैं मतलब जहाँ पर हमें प्रोडक्ट सप्लाई करना वहाँ इजीली पहुँच जा सके। और सबसे बड़ा वेयर हाउस जितना मतलब जहाँ हमें प्रोडक्ट डिलीवर करना है उसके आसपास होगा तो हमारा जो है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम आएगा, और अगर ऐसे प्लेस पे होगा जहाँ पे उसका वेयर हाउसिंग का रेंट वगैरह कम है तो वो हमारा जो कॉस्ट है वो मिनिमम में आएगा। वेयर हाउसिंग प्लेज अ वाइटल रोल इन द सप्लाई चेन प्रोसेस। इन टुडेज इंडस्ट्री द डिमांड्स एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ द कस्टमर्स are undergoing a tremendous change. We want everything to our doorstep that to be the efficient price. We can say that the management of warehousing functions demand a distinct merging of engineering, IT human resource and supply chain skills. So, warehousing जो है ना कि मतलब प्रेजेंट टाइम जैसे हम देख रहे हैं ऑनलाइन चीजें हम प्रोडक्ट मंगाते हैं तो हमारा डोर टू डोर हम चाहते हैं कि सब प्रोडक्ट हमें मिल जाए, तो वेयर हाउसिंग का इम्पोर्टेंट रोल हो जाता है उसमें। उसके अंदर आई टी इंजीनियर्स का, आई टी पर्सन का, ह्यूमन रिसोर्स पर्सन का और सप्लाई चेन स्किल्स के लोग हैं उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि वो कैसे इस तरह के चेन सिस्टम बनाए ताकि हमें डोर टू डोर सप्लाई भी हो जाए और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और वेयर हाउस का मतलब रेंट वगैरह कॉस्ट का मिनिमम है। वेयर हाउसिंग और प्लस लॉजिस्टिक है ये मतलब वेयर हाउसिंग से प्रोडक्ट को पहुँचाना एक प्लेस से दूसरे पर, वेयर हाउस के अंदर ही एक प्लेस से दूसरी जगह पहुँचाना, वो सब लॉजिस्टिक के अंदर आएगा। टू यूटिलाइज द एफिशिएंसी ऑफ इनबाउंड फंक्शंस इट इज आइडियल टू एक्सेप्ट मटेरियल्स इन एंड इमीडिएटली स्टोरेबल कंटेनर्स लाइक ए पैलेट केस और बॉक्स फॉर लेबलिंग द स्ट्रक्चर टूल सिलेक्शन एंड बिजनेस प्रोसेस डिमांड एंड द टाइप and quantity of orders that are proceeds the number of stock keeping in the distribution centers. The warehousing management system leads the product to their storage location where they should be stored or required over the whereas the management system hoga products wahan rakhe yahan pe rakhna chahiye jisse hamara cost minimum ho. The required facility for the completion and operation of receiving, storing and shipping function is the supplied. Speed. It is a must to have quick and easy returns management and automate decisions regarding whether the product whether to produce return material authorizations and if so how to process them. Basically, the tools of speed return processing include automated workflows, labor and attachment and user profiles. This speed hai. As the return management ka वो बहुत इफेक्टिव होनी चाहिए ताकि हमारा काम अच्छे से हो सके। विजिबिलिटी फॉर इम्प्रूविंग द विजिबिलिटी एंड प्रेडिक्टिबिलिटी इंफॉर्मेशन नीड्स टू बी कैप्चर्ड इनिशियली इन द प्रोसेस आइडियली प्रायर टू डिलीवरिंग द रिटर्न टू द रिसीविंग डॉक। मोस्ट इफेक्टिव एंड इजिली इम्प्लीमेंटेबल अप्रोचेज फॉर ऑब्टेनिंग विजिबिलिटी आर वेब बेस्ड पोर्टल्स कैरिंग इंटीग्रेशन एंड बारकोड आइडेंटिफिकेशन। विजिबिलिटी ये सब चीज़ें हैं जैसे पोर्टल्स हैं, कैरियर इंटीग्रेशन है और बार कोड है, ये आइडेंटिफायर मतलब ये
विजिबल होनी चाहिए. कंट्रोल, इन केस ऑफ रिटर्न्स मैनेजमेंट सिंक्रोनाइजिंग मटेरियल मूवमेंट्स इज अ कॉमन इशू दैट नीड्स टू बी हैंडल्ड. द प्रोड्यूसर्स नीड टू बी वेरी कॉशियस एंड पे क्लोज अटेंशन टू द रेसिपिएंट एंड रिकंसिलिएशन एंड अपडेट द स्टेक होल्डर्स ऑफ द इंप्लीमेंटिंग क्वालिटी इशूज. उन सब चीज़ों पर कंट्रोल जो है, रिटर्न्स मैनेजमेंट कंट्रोल, कॉमन जो इशूज आ रहा है कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है. In this case, reconciliation activates visibility and control all over enterprises. The key control points in this process are regularity, compliance, reconciliation, and final disposition and quality assurance. Sourcing and procurement. Sourcing and procurement are a vital part of the supply chain management. The company decides if it wants to perform all the supply internally or if it desires to get it done by other independent firm. This is commonly referred as a make versus buy decision, which we'll be discussing in brief in next chapter. Sourcing and procurement जो है, ये मतलब कोई कंपनी चाहती है इंटरनली और कोई बाहर वाला तो कंपनी से टाइप करके उसको सोर्स करना है, मतलब प्रोडक्ट्स को मंगाना है, उस हिसाब से उसका मैनेजमेंट करना, ये उसका बहुत बड़ा पार्ट है. जो हम कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, कोई डिफेक्ट है, कुछ गलत प्रोडक्ट आया, उसका रिटर्न जितनी जल्दी हम पढ़ते हैं उससे जल्दी अगर रिटर्न हो तो कंपनी हमेशा बेनिफिट मतलब इम्प्रूवमेंट की तरफ जाएगी. एंड पोस्ट सेल सर्विस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस पोस्ट सेल सर्विस, मतलब सेल्स के बाद जो भी सर्विस नीडेड होती है वो टाइमली हमें जो कस्टमर्स को है वो देनी चाहिए. देंगे तो हमारा जो है कंपनी हमेशा मतलब इम्प्रूवमेंट की तरफ होगी. इट ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, वी नीड टू डिस्कस टुडे. नाउ द वैल्यू चेन. द वैल्यू चेन इज अ बिजनेस मॉडल दैट डिस्क्राइब्स अ फुल रेंज ऑफ एक्टिविटीज नीडेड टू क्रिएट a product or service for companies that produce goods. A value chain comprises a step that involves bringing a product from conception to distribution. जहाँ से product का concept आया है वहाँ से लेके product के distribution तक का जितना भी chain है system में, ठीक है, वो कहेगा value chain. And everything in between such as procuring raw materials, manufacturing functions and मार्केटिंग एक्टिविटी, जो भी एक्टिविटीज है वहाँ से, जहाँ से प्रोडक्ट का कंसेप्ट निकला, मतलब प्रोडक्ट बनाया कंसेप्ट निकला वहाँ से लेके और जो है डिस्ट्रीब्यूशन तक का जो भी पूरा चेन बनता है वो सब किसके अंदर आता है, वैल्यू चेन आता है, वैल्यू चेन. ठीक, कंपनी कंडक्ट्स अ वैल्यू चेन एनालिसिस बाई इवेल्युएटिंग अ डिटेल्ड प्रोसीजर्स इन्वॉल्व इन ईच स्टेप ऑफ इट्स बिजनेस. The purpose of a value chain analysis is to increase production efficiency so that a company can deliver maximum value for the least possible cost. A company conducts a value chain analysis by evaluating the detailed procedures involved in each step of its business. जो भी कंपनी है वो एक वैल्यू चेन एनालिसिस कराती है अपने डिटेल प्रोसीजर्स का जो इन्वॉल्व है ईच स्टेप ऑफ जो इसके बिजनेस में पूरा एक स्टेप में इन्वॉल्व है उसके लिए कंपनी एक वैल्यू चेन एनालिसिस कराती है. द पर्पज ऑफ द वैल्यू चेन एनालिसिस टू इंक्रीज प्रोडक्शन एफिशिएंसी सो दैट कंपनी कैन डिलीवर मैक्सिमम वैल्यू लीस्ट पॉसिबल कॉस्ट. उसका पर्पज ये होता है कि वैल्यू चेन एनालिसिस का कि प्रोडक्शन को इंक्रीज किया जा सके और मैक्सिमम प्रोडक्शन हो सके मिनिमम पॉसिबल कॉस्ट में. इस कॉन्सेप्ट कैन पोर्टल स्प्लाइट्स बिजनेस एक्टिविटीज इनटू टू कैटेगरी प्राइमरी एंड पोर्टल में जो एक्टिविटीज हैं बिजनेस की वो दो पार्ट में डिवाइड किया है. तो ये आते हैं कंपोनेंट्स ऑफ वैल्यू चेन पे. हम एक है प्राइमरी एक्टिविटीज एंड देन आपका सपोर्ट एक्टिविटीज.
प्राइमरी एक्टिविटीज में क्या, प्राइमरी एक्टिविटीज कंसिस्ट ऑफ फाइव कंपोनेंट्स एंड ऑल द एसेंशियल फॉर एडिंग वैल्यू एंड क्रिएटिंग कॉम्पिटिटिव एडवांटेज इन बाउंड लॉजिस्टिक ऑपरेशंस, आउटबाउंड लॉजिस्टिक, मार्केटिंग एंड सेल्स सर्विसेज. Today we will discuss only about primary activities, and then in next activities we will discuss about support activities. The primary activities consist of five components and all are essential for adding value and creating competitive advantage. Inbound logistics operations. Inbound logistics include functions like receiving, warehousing, and managing inventory. Operations include procedures for converting raw materials into a finished product. Outbound logistics include activities to distribute a final product. Outbound logistics में क्या होता है कि activities के final product को consumer तक distribute करना. ये कहते हैं भाई outbound activities. Marketing and sales include strategies to enhance visibility and target appropriate customers such as advertisement, promotions, and pricing. Marketing and sales include जितने भी steps हैं हमारे and target appropriate customers. जो भी हमारे product like appropriate customers हैं उनको target करके उसके हिसाब से अपने product की marketing करना, उसकी sales करना, फिर advertise कैसे करना, promotion कैसे, pricing क्या रखनी है और कहाँ पर हमारे product को का sale ज़्यादा हो सकता है, कहाँ पर कम हो, इसके साथ में मार्केटिंग और सेल्स करना. सर्विस, सर्विस इंक्लूड्स प्रोग्राम्स टू मेंटेन प्रोडक्ट्स एंड एनहांस द कंज्यूमर एक्सपीरियंस लाइक कस्टमर सर्विस, मेंटेनेंस, रिपेयर, रिफंड एंड एक्सचेंज. सर्विस के अंदर ही आते हैं प्रोग्राम्स टू मेंटेन प्रोडक्ट एंड एनहांस द कंज्यूमर एक्सपीरियंस. जो इंक्लूड्स प्रोग्राम्स टू मेंटेन प्रोडक्ट्स, जितने भी प्रोग्राम्स हैं प्रोडक्ट्स हैं उनको मेंटेन करने के लिए, उनका इंप्रूवमेंट करने के लिए, एंड एनहांस का कंज्यूमर एक्सपीरियंस, जो भी कंज्यूमर एक्सपीरियंस को बढ़ाने एनहांस करने के लिए, लाइक कस्टमर सर्विस, जो कस्टमर की सर्विस को सर्विस कैसे चाहिए, मेंटेनेंस किस टाइप से है, किस टाइप से हम दे रहे हैं उसके अंदर हमेशा इंप्रूवमेंट करते हैं. रिपेयर, रिफंड एंड एक्सचेंज. रिपेयर, रिपेयरिंग जो है प्रोडक्ट की, रिफंड जो है मान लीजिए कोई प्रोडक्ट खराब है या चेंज करना है, एंड रिफंड में हम क्या है उसका जो भी अमाउंट है वो रिफंड करना, और एक्सचेंज में एक्सचेंज करके दूसरा प्रोडक्ट लेना. ये हमारे हैं सर्विस, मार्केटिंग एंड सेल, आउटबाउंड लॉजिस्टिक, लॉजिस्टिक ऑपरेशंस, इनबाउंड लॉजिस्टिक आर अंडर प्राइमरी एक्टिविटीज. नाउ इन नेक्स्ट देयर आर कंपोनेंट्स ऑफ वैल्यू चेन आर प्राइमरी एक्टिविटीज एंड सपोर्ट एक्टिविटीज. टुडे वी हैव डिस्कस्ड प्राइमरी एक्टिविटीज. Later, we will discuss about support activity. So today we have discussed about transportation, warehousing, sourcing, procurement, returns management, post-sale service. In the SCM flow component and in the value chain, we have discussed about value chain and started the components of a value chain. Components of a value chain in which there are two components about total primary activities and support activities. We have discussed about primary activities. Now in lecture number 4, we will discuss the remaining components of the value chain, support activities, and the next topic. So thank you very much.